तो हेलो गाइस, आज हम हैं अंशुल कंप्यूटर डीडी प्लाजा मथुरा में और अपना जो ड्रीम पीसी है वो हम बिल्ड करने जा रहे हैं। इसका जो मेन फोकस रहेगा वो रहेगा i9 10850K लेटेस्ट बिल्कुल प्रोसेसर है और इन फर्स्ट इन मथुरा में सबसे पहला होगा शायद। ये मे भी पॉसिबल औरों पे भी हो सकता है। इसमें हम ग्राफिक्स के लिए लगा रहे हैं हम GTX 1050 Ti। ऊंची ग्राफिक्स है इसकी, अच्छी क्वालिटी देता है बिल्कुल 120 FPS पे। इसमें रैम जो हम यूज़ कर रहे हैं वो है कोर्सर की DDR 16 GB की एक स्टिक है इसमें पूरी। ये हम पूरी 32 GB तक इसे लगाएंगे। इसमें 4 स्लॉट हम लगा सकते हैं जो हमने अपना मदरबोर्ड इसमें यूज़ किया है। नेक्स्ट है ऑपरेटिंग सिस्टम को इसमें अच्छा करने के लिए हम यूज़ कर रहे हैं SX 6000 Pro 256 GB SSD। क्योंकि ये एक बहुत ही हाई पावर प्रोसेसर है तो इसके लिए कूलिंग की व्यवस्था भी होनी चाहिए। तो हम जो है इसमें कूलर मास्टर का हाइपर H410R RGB फ़ैन यूज़ कर रहे हैं। क्वालिटी वाइज भी अच्छा है, लुक वाइज भी अच्छा है और RGB कलर्स के साथ हमें ये मिलता है। मदरबोर्ड जो इसमें यूज़ कर रहे हैं हम, फीचर्स बहुत हैं अवेलेबल इस मदरबोर्ड में। डबल GPU स्लॉट, NVMe SSD के 2 स्लॉट हैं 0.2 के, और ये है Z490 UDAC अल्ट्रा ड्यूरेबल मदरबोर्ड। और जो केस हम यूज़ कर रहे हैं वो ये केस है, आप देख सकते हैं। अच्छा केस है, SMPS भी साथ में है इसमें और 650 वाट की SMPS हम यूज़ कर रहे हैं इसमें, जिससे कि ये जो है अच्छी पावर हमारे एक पीसी को दे पाए। और लुक वाइज ये कुछ ऐसा है जहाँ पे ये मिरर ग्लास है इसमें, और अगर हम इसका खोल के देखते हैं अंदर क्या है इसमें। और इसमें हम जो देखते हैं अंदर, इसमें ये हमारी SMPS है 650 वाट की पूरी। इसमें हमें केबल्स मिलती हैं, एक फ़ैन दिया हुआ है आगे, कोर्सर का है ये। और आइए चलिए इसे फिर बिल्ड करते हैं। सबसे पहले हम गीगाबाइट का Z490 UDAC अल्ट्रा ड्यूरेबल AC मदरबोर्ड, जिसमें वाईफाई भी होता है और ब्लूटूथ भी होता है। ये मदरबोर्ड आप देख पाए होंगे, इसको हम खोल के दिखाते हैं। इसमें 4 मेमोरी के स्लॉट हैं रैम के, 2 PCIe स्लॉट, 2 M.2 के स्लॉट। सबसे पहले इसमें लगाते हैं प्रोसेसर। इसलिए हम यूज़ कर रहे हैं i9 प्रोसेसर 10850K। हम खोल लेते हैं। तो पहले दिखाओ प्रोसेसर i9। देखिए ये प्रोसेसर है। सबसे पहले इसको हटाएंगे। देखिए सबसे पहले आपको ये देखना पड़ेगा इसके कट कहाँ पर है। इसमें कट लग रहे हैं, वहीं पर आप लगा देंगे। इसको देख लेंगे हिला के, ओवर तो नहीं आ रहा, फिर इसको लगाएंगे, ये निकल जाएंगे। इसके बाद हम यूज़ कर रहे हैं इसके लिए फ़ैन RGB कूलर मास्टर का हाइपर
H410R RGB। सबसे पहले इसकी एसएसडी निकाल लेते हैं। इसमें आप देख पा रहे होंगे ये कूलिंग पेस्ट है, थर्मल पेस्ट जिसे बोलते हैं। ये जरूर इसे प्रोसेसर के ऊपर लगा दें। ज़्यादा ना लगाएं, थोड़ा सा ही लगाएं। ज़्यादा लगाएंगे तो प्रोसेसर के बाहर निकलेगा तो वो खराब हो जाएगा मेरे। इसके बाद दिखा दे रहे हैं फैन। ये फैन है RGB लाइट वाला। पॉज कर दे। इन सब बोल्टों को निकाल लें। स्क्रू वगैरह जिससे कि हम इसमें लगाएंगे। अगर आपका AMD है तो ये काम आएंगे आपके, और इंटेल है तो ये काम आएंगे। ये हट जाएगा आपको। तो जो भी लगे सुविधा अनुसार वो यूज़ करना है आपको। देखिए यहाँ पे दिखाता है, इंटेल का लगाना तो ऐसे लगेगा ये इंटेल, और AMD लगाना है तो ये उल्टा लगेगा AMD के लिए। भाई अंदर कोई दिक्कत नहीं है, वो कोड उड़ाना ये ऐसे लगाएंगे, इसको उल्टा कर देंगे, या फिर ऐसा कर सकते हैं, इसको यहाँ रख के इन चारों को निकालेंगे। इन चारों को खोलेंगे, इसको खोलने के बाद ये वाला जो लॉक है वो लग जाएगा। देखिए ये लॉक लग गया, जिसमें अटक गया। इसके बाद इसको ऐसे ही चारों को लगा देंगे। जी यहाँ पर लग गया, लग गया। ऐसे लगाएंगे, इसको भी लगा देते हैं। ऐसे ही चौथा और होगा, ये इसको ऐसे लगा देते हैं। ये लग गया है चारों। अब इसको मदरबोर्ड के नीचे लगा देते हैं ऐसे। ये चारों छोटे हैं, नीचे अंदर कुछ होते हैं। ये 3 लग गए, तीसरा और चौथा। इसको एडजस्ट भी कर सकते हैं। देखिए ये लग चुका है। इन चारों को लगाने के बाद इसको ऐसे कर देंगे प्रेस। देखिए अपने हिसाब से एडजस्ट कर देंगे। ये लग गया। इसके बाद इसको ऐसा कर देंगे। इसके बाद इसको फैन को कसेंगे। ये दिख रही होगी ये पॉलीथीन से, इसको हटा देंगे। मालूम है संभल हो रहा है। देखिए ये इंटेल की बताया था मैंने, इंटेल का ही लगेंगे। ये लगाने के लिए आपको इसको उल्टा लगाना पड़ेगा ऐसे करके, ठीक है। और इसमें बोल्ट कस जाएंगे 4।
उसके लिए ये बोल्ट है, ऐसे लटकाएंगे, देख पा रहे होंगे आप। इसको ऐसे कसेंगे, देखिए कस गया। ऐसे ही इसको कसेंगे, ऐसे इस साइड लेना है, रैम की साइड पंखे को। ये चारों छेद मिल जाए तो इसको कसना है हमें। कसने के लिए सबसे पहले एक काम और करना है, आपको फैन निकाल देना इसका, पंखा दोनों साइड से। ये आप देख पा रहे होंगे इसका फैन निकल गया है और इसको कस देना है। ध्यान रखिएगा चारों एक संग नहीं कसने, थोड़ा थोड़ा कसना है। फिर खांचे में फिट होने के बाद फिर कस सकते हैं एक एक करके। फिर जैसे ये खांचे में फिट हो गए, अब चारों को कस दो। अभी कस चुका है फिर। इसके बाद इसको आप लगा सकते हैं, जैसे था वैसे ही लगा दीजिएगा। देखिए लग चुका है फैन। इसके बाद ये जो वायर है ये फैन वाले पोर्ट में लगेगा, सीपीयू फैन में। ये सीपीयू फैन आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर है। दूसरा वाला आपको छोड़ देना है अभी। इसके बाद आपको इस मदरबोर्ड में M.2 हार्ड डिस्क कसनी है। उसके लिए हमने यूज़ करी है XPG कंपनी की SX6000 Pro 256 GB। ये NVMe हार्ड डिस्क होती है और इसकी जो स्पीड होती है NVMe, इसकी जो स्पीड होती है ये काफ़ी फास्ट होती है नॉर्मल हार्ड डिस्क में। ये गेमिंग के लिए हार्ड डिस्क होती है बेसिकली। ये स्टिकर है, ये आप लगा सकते हैं कसने के बाद ऊपर। हम इसमें पहला से दूसरा कोई वाला बोल्ट खोलना पड़ेगा, उसके लिए पतला पेचकस चाहिएगा। लैपटॉप इसके लिए लैपटॉप वाले ले लेते हैं, इसको हम खोल लेते हैं पेज को। स्क्रू को खोलने के बाद ये रख देते हैं। इसके बाद ये खांचा देख लीजिएगा, खांचा मैच करना चाहिए। ये आपका लग गया, देखिए लगने के बाद इसको नीचे कर देते हैं। ये फिट हो गई है। इसके बाद इसका पेच कर देते हैं स्क्रू। ये कस चुके हैं। इसके बाद लगाना चाहें तो आप लगा सकते हैं इसका लोगो। लगाओ जो चीज़ आई है
ये इसका लोगो लगा दिया जाता है। ये इसके ऊपर रखा दिया। इसके बाद आपको ये जो होता है ये RGB लाइट के लिए होता है, लाइट के लिए। अब हम इसको पहले हम कैबिनेट में कसते हैं, उसके बाद हम रैम हार्ड डिस्क उसके बाद लगाएंगे नॉर्मली। इसका सबसे पहले इसके लिए सबसे पहले हम ये जो आया है तो वायर फायर इसको डाल लेते हैं। कटेगी लोग लगाओ पीछे से डालो कहाँ। ठीक है, ये अब मदरबोर्ड फिट हो चुका है। इसके बाद हम इसके स्क्रू कसते हैं। उसके लिए स्क्रू कसने के लिए इसके संग स्क्रू जो है वो निकाल के खोले। वो डिब्बा है ना, इसके अंदर से स्क्रू ये स्क्रू इसके अंदर नहीं होती, मगर उस अंदर केबल होगी, केबल होगी इसके। ये स्क्रू है इसके, बहुत इम्पोर्टेंट। चलो इसके बाद मदरबोर्ड की पेच कसते हैं। ये ब्लैक छोटे वाले कलर के, ब्लैक कलर के छोटे वाले पेच करना है। कहाँ करने बोला पता लगी। आज तो ओवर टाइम में काम होगा। चलो कहाँ इसको नीचे कर दो थोड़ा सा, इसको दिखेंगे। वही तो कौन दिखे वो मैं दिखेगा भाई साहब, या ऊपर करो, लंबा करूँ जाए ऊपर करना। मैं नीचे ही करूँगी। वो खोल, उठाओ उठाओ उठाओ। बहुत है नहीं। उठा उठा, पूरा उठा लिया मैंने तो यार, पूरा उठा दे। और आ रहा है अंदर से, देखो रुको बड़ा बड़ा कर लिया। देखिए इसके अंदर पीस कर दिए हैं। ये 6 पीस वीडियो में कसरा I9 I9 सिस्टम, सॉरी प्रोसेसर नहीं कह सकता, प्रोसेसर का सर्सा है। अब लगाते हैं इसमें रैम। DDR4 रैम है। देख पा रहे हैं DDR4। देखिए यहाँ पे लिख रहा है DDR4 स्लॉट 1 वाले में लगाना है सबसे पहले, तो बाकी बढ़ाते जाएंगे तो B C D ऐसे।
ये लग गई रैम आपकी। इसके बाद अरे बीजे स्टैंडर्ड है तो भाई इसके बाद हम लगाते हैं ग्राफिक्स कार्ड। तो उसके लिए हमें सबसे पहले ये ढक्कन खोलना पड़ेगा पीछे का। साथ तुम गाँव में गई सिस्टम में ठीक है। सब लगाऊंगा, चिंता मत करें। यहीं पे ये गेम खेलने के लिए जोटक का जोटक का ग्राफिक्स कार्ड है 4GB 1050 Ti। इसको इंसर्ट करते हैं PCI स्लॉट में। इसके लिए सबसे पहले आपको ये देखना पड़ेगा कि आपको कौन से उसमें आ रहा है। इसमें आ रहा है तो इस पत्ती को हटाना पड़ेगा। ये पत्ती हटा दिए। अपनी तरफ इसके बाद बोल्ट को दोबारा कस देना। अब इसके बाद लगाते हैं हम हार्ड डिस्क। इसमें हम लगा रहे हैं 1 TB हार्ड डिस्क WD कंपनी की 1 TB WD ब्लू। ये 2 ईयर वारंटी के साथ आती है। सरका दो। सर आगे देख लो। इस हार्ड डिस्क को ऐसे लगाना है। देखिए ये खांचे फिट हो गए इसके अंदर। हो गई फिट ये खांचे। जिसमें फिट हो गया। और ये 2-3 हार्ड डिस्क एक्सटेंड करने के लिए होता है। अब इसके बाद हम करते हैं तो पावर SW का है। यहाँ पर लिखा होता है कि किस जगह कौन सा लगेगा।
इसके बाद हम लगाते हैं ऑडियो का और 3.0 पोर्ट का। 3.0 का आप देख पा रहे होंगे, ये रहा। चालू है, सही है। जो लग गया आपका 3.0 वाला पोर्ट का। इसके बाद HD ऑडियो का, HD ऑडियो बंद कर। ये मैंने उल्टा के मैंने कर देता हूँ। इसके बाद हार्ड डिस्क के वायर लगेंगे यहाँ से। हार्ड डिस्क के भी मदरबोर्ड के डब्बे में निकलेंगी। इसको खोल लेते हैं। अच्छी बहुत चौकी है, ये भाई साहब दाल छक्की है। ऐसे भी है तो यहाँ पर मेरा ये हार्ड डिस्क देख पा रहे होंगे, ये वैसा वाला पोर्ट इसमें लगेगा। हार्ड डिस्क में कैसा वाला? देखने लग चुका है। ये पावर पोर्ट बाहर निकालेंगे SMPS का। दे रहे हैं। केबल निकलेगी, हार्ड डिस्क इससे पावर लेगी। इसको इधर लगा देते हैं। देखिए लग चुकी है। और ये आप अंदर कर दीजिए, ये ऐसे कर दीजिए। ये आपके सारे वायर पीछे का काम फिनिश हो चुका है। इसका ढक्कन लगा देते हैं। दुकान बढ़ाया तोता पाल लिया तो तोता बढ़ाना पड़ेगा। जो अब परसों में वो कसके अभी हम तो अभी जो तुम्हें लेने की रुआ देगा। इसके बाद ये कभी पागल है, बार बार भूल जाता है ये चीज़ें। इसके बाद इसको लगा देंगे। यहाँ पोर्ट लग गया। ये RS में वायर लगा चुके हैं। अभी मदरबोर्ड में लगाना है आपको, जैसे हार्ड डिस्क है। जी जो है मदरबोर्ड में लगा देंगे। लग गया। देखिए ये पोर्ट लगेगा, ये CPU में इसमें लगेगा सिस्टम में। ये लग गया।
अब इसके अलावा ये जो RGB फैन लगा हुआ है आगे, उसकी लाइटिंग के लिए ये वाला है, सेकेंडरी फैन में लगेगा। इसका पोर्ट ये है। इसके बाद ये सारी केबल लग चुकी हैं। एक ये इसका जो RGB का फैन है का वो लाइट जलाने के लिए ये आगे देखा DLED2 इसमें लगेगा ये। तब इसको करने के बाद आप अगर आपको और ड्राइवर अपना डाल के देने प्रॉपर जो आपका इसमें लग गया और ये इसको लगा प्रॉपर दिया। डाउनलोड करके देंगे आपको। ऐसा नहीं है कि विंडो डाल के दे दी, आप ले गए, आपके सामने चला दिया, आपका सॉफ्टवेयर भी चला दिया। पर मुझे प्रॉपर गारंटी चाहिए, क्योंकि अगर डलवाऊंगा तो फिर स्पीड बूस्ट होनी चाहिए। ऐसे बढ़िया हो जाएगी, और जो मैं प्रोग्राम चलाता हूँ उसमें भी चलने भी चाहिए। चला के दिखाएंगे। देखो हम तो एक काम करें, हम तो एक चीज़ सबसे पहले वो सब कुछ करने के बाद इसको जरूर कस दें इससे ई से। ये इसी इसका स्टार्ट आपको पहले हो चुका है इसी ऐसा लगता है। उसमें से निकल आ रही है। अभी कहाँ है तो इधर आओ।